दोस्तों ये 2014 टोयोटा लैंड क्रूज़र है। इसमें मसला क्या है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। कस्टमर लेके आया, अभी इसको डायग्नोस करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है। बैटरी डाउन है, स्टार्टर ख़राब है, चार्जिंग ख़राब है या कोई दूसरा रिले इलेक्ट्रिक का मसला है। तो जल्दी इसको उतारते हैं और गाड़ी को चेक करते हैं क्या मसला है इसका अंदर। तो गाड़ी को हमने उतार दिया रिकवरी से। अभी इसको डायग्नोस करते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है। तो हमारे एक्सपीरियंस के मुताबिक इसका स्टार्टर में मसला है। इसका स्टार्टर में मसला है, बैटरी भी सही लग रहा है क्योंकि सल्फ से सिर्फ ओनली एक आवाज़ आता है टक। तो स्टार्टर मसला है। तो बैटरी को भी चेक करते हैं, कंफ्यूज को दूर करते हैं। बैटरी बिल्कुल सही है, स्टार्टर ख़राब है। स्टार्टर को खोलते हैं। स्टार्टर के लिए सबसे पहले टायर को बाहर निकालेंगे। राइट टायर, फ्रंट राइट, इस टायर को बाहर निकालते हैं। तो अभी टायर को बाहर निकालने के बाद हम इसको लोकेशन बताएंगे। टायर को बाहर निकाल दिया। यहाँ पे एक कवर हम खोलेंगे, इस कवर को रिमूव करेंगे। स्टार्टर को यहाँ से निकालेंगे। इसके 3 क्लिप से 4 क्लिप से इसको डिस्कनेक्ट करते हैं। तो ये स्टार्टर है, कवर को निकाल दिया। ये स्टार्टर है, इसके अंदर खोल के चेक कर दें कि क्या ख़राब है। खोल दिया। तो स्टार्टर के 2 स्क्रू खोल दिए। उसके बाद ये ब्रेक वाला पाइप के 2 स्क्रू आपने खोलना है और स्टार्टर को इस तरह निकालना है। एक स्क्रू यहाँ पे है इसके लिए और एक यहाँ पे। शायद फ्री में अब स्टार्टर काम नहीं कर रहा है, लेकिन इसका जो अगला हिस्सा है इसको चेक करते हैं। तो पूरा स्टार्टर सही है। इसका प्रॉब्लम है स्विच के अंदर। ये बिल्कुल सही है, ये काम नहीं कर रहा। ये रिले का काम करता है, सेम रिले है, ये ख़राब है। तो ये हमारे पास ये स्टार्टर है, ये RX का आता है। इसका स्विच खोल के उसमें लगाएंगे। क्योंकि बाकी तो इसका फ़र्क है, सिर्फ इसका जो स्विच है। स्टार्टर रिले ये एक किस्म इसको बोला जाता है, सोलोनाइट। तो ये इसको खोलेंगे और वहाँ पे फिक्स करेंगे। ये 2 स्क्रू है 10 मिलीमीटर के। तो ये मैंने खोल दिया। बहुत सिंपल तरीके से ये खुल जाता है। बिल्कुल ये ख़राब हो गया है। वो भी है, वो तो मुश्किल नहीं है, इसका क्या मुश्किल है। तो इसे स्विच खोल के सोलोनाइट को दूसरे स्टार्टर में फिक्स करेंगे।
तो इसका ये किस्म, ये जो स्टार्टर है ये मार्केट में इजी अवेलेबल है। ये टोयोटा कैमरी 2008 में भी आराम से फिक्स हो सकता है। अब अलोन में भी फिक्स हो सकता है, लेकिन ये बिल्कुल साफ है। जापानी ब्रांड का है। चालू का स्विच लगा दिया है, स्टार्टर भी लगा दिया है। अभी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। Of course. तो बिल्कुल सही है, स्टार्टर सही काम कर रहा है। वीडियो देखने का शुक्रिया, थैंक यू।